तो आज का हमारा चैलेंज है फिंगर चिप्स का। तो गाइस आप देख सकते हैं ट्रे तो बहुत बड़ी है, तो अकेले में तो नहीं होगा, तो ऐसा करता हूँ मैं अपने टीममेट्स को बुला लेता हूँ। हेलो गाइस, मेरा नाम है मोहम्मद सफुल्ला। माय नेम इज मोहम्मद इब्राहिम और मेरा नाम है नबील कुरैशी। एंड वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल फूड हंटर्स। तो अब हम चैलेंज शुरू करने वाले हैं, देखते हैं कि कौन सबसे पहले चिप्स खाता है। तो 1, ये आपने काटा कि उठाया? हाथ से खाने। 1 2 3 गो। What's funny? बोल मेरा तुम लोगों के पास चांस है अभी तेजी से ओवरटेक कर सकते हो जब तक अंदर जा रहे हैं। तेरी स्पीड बहुत तेज है, जल्दी ओवरटेक कर लेंगे, इसलिए मुझे खाने पड़ेंगे। मैं खाना नहीं खाया सुबह, तुम्हें तो खाया है। फिर भी मैं कितना तेज खाऊंगा। मैं लाल कर वो कुछ नहीं करवा तो करना। यार मैं बीच में बोल नहीं बहुत पसंद है। John. दो सेकंड ये ओवरटेक करो। खाना नहीं खाने वाले मैं देख रहा हूँ कि मैं रुक भी रहा हूँ तो सब खा रहा हूँ, लेकिन तुम मुझे ओवरटेक नहीं कर रहे हो। इब्राहिम भाई कोशिश में है, लेकिन लेट्स सी व्हाट हैपन नेक्स्ट। हैविंग But it's I और जो ग्लास बाहर दिया खाओगे क्या? बर्गर अंडे वाला बर्गर You are desi? Not. Just
नबील की प्लेट में कम थे। असल में मजाक के अलावा ये देख, हम दोनों ज्यादा थे। सही जा रहे हो। कसम से मैं बाहर के खा रहा हूँ। बाहर के नहीं, मेरी स्पीड ही नहीं देखी तुम लोगों ने शुरू में। वीडियो में देख लेना यार। लोग जब आते हैं अच्छी तरह होते हैं, देख ले आप। सुबह से भूखा मैंने कहा था मैं ज्यादा थे। यही बात होती है अगली वीडियो में। अच्छा, हर वीडियो में मेरे पास काम होते हैं। हाँ आने वाली वीडियोस में भी गाइस देखना मेरे पास काम होगा। स्क्रिप्ट अच्छी बोल लेगा लड़का। बात मुंह में डालने की नहीं होती ज्यादा, मुंह में डाल के अंदर भी ले जाने होते हैं, मुंह में छुपाते नहीं रहना। यार इसका क्या है यार, हार चुके हैं, साफ नजर आ रहा है। कर ले जितनी कोशिश कर ले। क्या चले जाते मेरे भी जाते हैं। यार ये तो हाथ में नहीं, हाथ से काम चलाना पड़ेगा वरना मैं चैलेंज आ दूंगा। खत्म, मैं जीत चुका हूँ चैलेंज फाइनली। क्या empty mouth who will do first? अभी भी मुंह खोलना। भाई जैसा कि आपने देखा है, नहीं मैं जीत क्यों यार? मैं जीत चुका मैं हूँ। जीत क्यों हुई? कमेंट्स में बता देंगे। हाँ आप मुझे आपने बता बताया। दे। आप मुझे वीडियो देख लेना। हमने देखा। मैंने इनको इतना टाइम ही दिया इब्राहिम भाई ने, तो कमेंट में बताना कौन जीता। नहीं ना सफीदा। तू जीता नहीं, ना नहीं। ना तू जीता ना मैं जीतू। ये जीता इब्राहिम। यू आर द बेस्ट ब्रो, यू आर द बेस्ट। तो असली विनर मैं हूँ। ये हमारी ट्रिक थी, इतना मुझे ज्यादा देना और रखना। ये नेक्स्ट वीडियो में पता लगता रहेगा। कमेंट में बताना नीचे कौन है विनर।